यात्रीगण ध्यान दें, खाटू श्याम, सालासर बालाजी, केरा करौली, राजस्थान वाले यात्री इस बस में आकर बैठ लो, बस चलने वाली है। खाटू श्याम, सालासर बालाजी, सालासर बालाजी, आ जाओ जल्दी आ जाओ, चलो जल्दी बस चलने वाली है। सालासर बालाजी, खाटू श्याम, आ जाओ भैया, जल्दी आ जाओ। क्यों रे छोरा, कहाँ को जा रहे हो? ताऊ कहाँ जाओगे? अरे खाटू श्याम को ले जा रहे हो ताजा बस को। हाँ बुड्ढे, जल्दी चलो, जल्दी बैठो अंदर, मोए और भी सवारी भरने दो मेरे को। अरे भैया रे, ने सहारो लगा दे, मुझे चढ़ा दे को। आओ जल्दी बैठो, सीट खाली है, बस की पूरी सीट खाली है, जल्दी भरो, जल्दी चलो। अरे ट्रैक्टर भैया, ने मुझे सहारो लगाए दे, चढ़ाए दे मुझे बस में। ने के ओए बुड्ढे खसूट, मेरा नाम ट्रैक्टर ना है, मैं जा बस को कंडक्टर हूँ। केला करौली चलो भैया, केला करौली, जल्दी बैठो, बस चलने वाली है। भैया ये राजस्थान जा रही है बस। तुमको कहाँ जाना है कल्लू मैडम? अरे भैया मुझको खाटू श्याम के दर्शन करने जाना है। हाँ जल्दी बैठ जा अंदर जाकर, ज्यादा गाल मत बजावे, जानो है तो जल्दी बैठ जा बस में, फिर जल्दी चल दे। जा तो रही हूँ, ज्यादा कर क्यों रहा है, चल हट साइड से, मुझे जाने दे। आओ भैया आओ, जल्दी आओ, बस बढ़ने वाली है, जल्दी चलो। यात्रीगण ध्यान दें, खाटू श्याम, सालासर बालाजी, केरा करौली, राजस्थान वाले यात्री इस बस में आकर बैठ लो, बस चलने वाली है। चोरे कब फ्री में बैठा के ले जाएगा? पकड़ के बैठा रहा है, बैठ जाओ इसी बस में, जबरदस्ती बैठ जाओ। मेरी सास की फ्री में बैठना चाह रही है, चल निकल जाते पतली गली से, फ्री में बैठाऊंगा तो मैं। मेरी सास की आज तो एक भी सवारी ना आ रही, अब मैं क्या करूं? आज तो सारे पहुआ न पी पाएंगे, सारे पहुआ पीने के लिए भी पैसा ना आया अभी तक। हाँ भाई, कितनी सवारी आ गई, गाड़ी चलाना शुरू करूं क्या? नहीं, अभी कितनी देर में भर पाएगी बस? अरे सारे अभी का भरी है, मेरी सास को एक भी सवारी ना आ रही आज तो यार, पहुआ पपना भी पी पाएंगे। सारे अभी का भरी है, अभी तो पूरी बस खाली पड़ी है। मेरी सास को आज तो एक भी सवारी ना आ रही यार, पहुआ कैसे पीएंगे आज? यार ये लड़की कह तो सही रही है, यही कहकर देख लेता हूँ। आ जाओ भाई, सस्ता किराया है भैया, सस्ता किराया हो गया, सस्ता किराया हो गया, 2 के साथ 1 फ्री, 2 के साथ 1 फ्री, जल्दी आ जाओ, फ्री का आनंद लो, खाटू श्याम के दर्शन करो, जल्दी आ जाओ। चोरे मेरी सास के आज काय को किराया फ्री कर रहे हैं, आज तेरी सवारी न मिल रही। सारे टिल्लू मेरी मजाक मत बना, नहीं तो एक कनपट्टी पे दूंगा, तेरी अकल ठिकाने कर दूंगा मैं। सारे अपनी सवारी भर ले, वो तो मोचोदी करके तो एक कछु फायदा न मिलेगा, नहीं तो सारे तो को फ्री में ही ले जानी पड़ेगी ये बस। मेरी सास के अभी तक तो मैं फ्री में लेकर न गयो, अब का मैं फ्री में लेके जाऊंगा, मैं तो पैसन से ही लेके जाऊंगा, चाहे कम में लेके जाऊं, तू ज्यादा मुंह मत चला अपनो। जा ले जा, भाड़ में जा, तो मिलेगी सवारी तभी तो लेके जाए वो। चल निकल ले पतली गली से, नहीं तो तेरे कनपटी पे रख दूंगा अब मैं। ले अब मार के दिखा, सारे तू का मारेगा तो को तो पीट डालो। मेरी सास के ने मुझको पीट कर अच्छा नहीं किया, बेइज्जती कर दी मेरी उल्लू के पट्टे ने। अरे भैया मारा पीटी मत करो, ये बताओ ये बस कहाँ जा रही है? ये बस खाटू श्याम सालासर बालाजी जा रही है, आप बताओ आपको कहाँ जाना है, और जल्दी बैठो, 2 के साथ 1 फ्री है। भैया हमको खाटू श्याम ही जाना है, अगर आपकी बस फ्री है तो 2-3 जनों को और बुला लेते हैं। हाँ बुला लो, जल्दी बुला लो, जल्दी जल्दी चलने दो, बस का चलने का टाइम हो गया है। आ जा रही चुलबुली, जल्दी आ जा, जल्दी चल, तू भी दर्शन कराएगी। आज तू मोए कैसे लेके जा रही है अपने संग, वरना तो कभी नहीं बोलती, आज क्या बात है, और बिरकनी को भी ले जा रही है। तुझे इन बातों से क्या मतलब है, तू चुपचाप से बस में चल और दर्शन कर, मजे ले। अरे बस चलाऊं या ना चलाऊं अब? चलो रे चलो, सब बैठो। बेटा तुम्हारा नाम क्या है, और तुम दिखने में बहुत सुंदर हो। डोकर बाबा, तुम मुझसे ऐसी बात बोल रहे हो, तुमको यह बातें शोभा नहीं देती, मेरा नाम पिलपिली है, पिलपिली ही बोलो मुझको। बेटा बहुत ही अच्छा नाम है तेरा पिलपिली, अब तो तू खुश है, और तू बहुत ही खुश मिजाज की है। डोकर बाबा बात करते करते हम खाटू श्याम पहुंच गए, अब कोई भजन जयकारे वगैरह लगा लो। जय खाटू नरेश की जय बोलो, खाटू बाबा की जय बोलो, खाटू श्याम की जय बोलो। जय खाटू श्याम की जय हो, हारे के सहारे की जय हो। खाटू बाला श्याम धनी मेरा यार है, मेरे मन का मोहन तू दिलदार है। खाटू बाला श्याम मेरा यार है, मेरे मन का मोहन तू दिलदार है। अरे बहन पिलपिली, तुम्हें तो बहुत ही अच्छा भजन आता है, मुझे तो आता ही नहीं है। अरे नहीं, तुझे भी आता है, ऐसे मत बोल, चल तू भी अच्छा सा गाना सुना, भजन सुना।
अच्छा चल, तू इतना बोल रही है तो चल, मुझे जैसा आता है मैं वैसा सुना देती हूँ। प्यारा सा मुखड़ा घुंघरा लेके कलयुग का राजा खाटू नरेश, हारे का सहारा है मेरा श्याम धनी, भक्तों का दुलारा है मेरा श्याम धनी। जय श्याम धनी की जय हो, खाटू नरेश की जय हो, खाटू नरेश की जय हो, खाटू नरेश की